हाँ जी, मेरा नाम गुरप्रीत कौर है। मैं फ़रीदाबाद से आई हूँ और अभी जो मेरी ज़्यादा दिक्कत थी ना, वो ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी थी और उसकी वजह से मैं नेबुलाइज़र, इन्हेलर, सीपैप ले रही थी। और जब से आई हूँ, जब 7 तारीख को मैं यहाँ एडमिट हुई थी ना, तब 2 दिन लिया था मैंने सीपैप। उसके बाद अभी तक एक बार भी नहीं टच भी नहीं किया किसी भी चीज़ को। और शुगर का इंसुलिन 12 ले रही थी, जो कि अभी 3-4 दिन से बिल्कुल भी नहीं ले रही। हाँ, यहाँ का स्टाफ बहुत कोऑपरेटिव है, बहुत अच्छा सिस्टम है सारा, मैं बड़ी सैटिस्फाइड हूँ।